नमस्कार। कहानी कलश में आपका हार्दिक अभिनंदन है। और आज मैं अज्ञेय की एक लंबी कविता असाध्य वीणा लेकर उपस्थित हुआ हूँ। अज्ञेय के बारे में मैं कहूँ उससे पहले कृष्णदत्त पालीवाल जी ने अज्ञेय के बारे में जो बात कही है उनके बारे में मैं आपको पढ़कर सुनाता हूँ कि क्या उन्होंने कही है बात। कह रहा कि अज्ञेय की कविता में इतना विस्तृत प्रकृति लय का संसार है कि वाल्मीकि, कालिदास, प्रसाद, निराला, महादेवी का प्रकृति संसार स्मृति में आकाश सा फैल जाता है। प्रकृति सौंदर्य का अद्भुत अनुपम लोक नई कविता में बंजरता को ठहरने नहीं देता। अज्ञेय के लिए यह विचार लगातार उछाला गया है कि वे नई कविता के सौंदर्योपासक परम संत हैं, जो फ्रायड या हेडेगर के प्रभाव से भी ज़्यादा कालिदास की प्रकृति चेतना से चैतन्यता पाता है। इसलिए अज्ञेय ने एक प्रकार से कालिदास का ऋण चुकाया है। जी, कालिदास का ऋण चुकाया है। मैं जो ये कविता सुनाने जा रहा हूँ असाध्य वीणा, अद्भुत कविता है, लंबी कविता है। कई लंबी हिंदी साहित्य में कई लंबी कविताएं हैं। उनमें से एक जो महत्वपूर्ण है, जैसे हम ले सकते हैं मुक्तिबोध की अंधेरे में, या राम की शक्ति पूजा, या अन्य और कविताएं हैं। उनमें से एक असाध्य वीणा भी है। मैं आज आपको सुनाता हूँ असाध्य वीणा। तो आइए सुनिए कविता असाध्य वीणा। कवि सच्चिदानंद हीरानंद वात्स्यायन अज्ञेय। अज्ञेय जी की यह लंबी कविता है। शीर्षक एक बार पुनः लेते हैं, नाम असाध्य वीणा। कविता प्रारंभ होती है इस प्रकार। आ गए प्रियंवद, केश कंबली गुफा गेह, राजा ने आसन दिया कहा, कृत कृत्य हुआ मैं तात, पधारें आप, भरोसा है अब मुझको, साध आज मेरे जीवन की पूरी होगी। लघु संकेत समझ राजा का, गण दौड़े लाए असाध्य वीणा, साधक के आगे रख उसको हट गए। सभा की उत्सुक आंखें एक बार वीणा को लख टिक गईं प्रियंवद के चेहरे पर। यह वीणा उत्तराखंड के गिरी प्रांतर से घने वनों में जहां तपस्या करते हैं व्रताचारी, बहुत समय पहले आई थी। पूरा तो इतिहास न जान सके हम, किंतु सुना है वज्र कीर्ति ने मंत्रपूत जिस अति प्राचीन किरीट तरु से इसे गढ़ा था, उसके कानों में हिम शिखर रहस्य कहा करते थे। अपने कंधों पर बादल सोते थे, उसकी करशुंडों सी डालें हिम वर्षा से पूरे वन यूथों का कर लेती थी परित्राण। कोटर में भालू बसते थे, केहर उसके वक्कल के कंधे खुजलाने आते थे। और सुना है जड़ उसकी जा पहुंची थी पाताल लोक। उसकी गंध प्रवण शीतलता से फण टिका नाग वासुकी सोता था। उसकी किरीट तरु से वज्र कीर्ति ने सारा जीवन इसे गढ़ा। हट साधना यही थी उस साधक की। वीणा पूरी हुई साथ साधना, साथ ही जीवन लीला। राजा रुके, सांस लंबी लेकर फिर बोले, मेरे हार गए सब जाने माने कलावंत, सबकी विद्या हो गई अकारथ, दर्प चूर, कोई ज्ञानी गुनी आज तक इसे न साध सका। अब यह असाध्य वीणा ही ख्यात हो गई, पर मेरा अब भी है विश्वास, कृच्छ तप वज्र कीर्ति का व्यर्थ नहीं था। वीणा बोलेगी अवश्य, पर तभी इसे जब सच्चा स्वर सिद्ध गोद में लेगा। तात प्रियंवद, लो यह सम्मुख रही तुम्हारे वज्र कीर्ति की वीणा। यह मैं, यह रानी भरी सभाय, सब उदग्र पर युत्सुक जन मात्र प्रतीक्षामाण
केश कंबली गुफा गेह ने खोला कंबल, धरती पर चुपचाप बिछाया, वीणा उस पर रख पलक मूंद कर प्राण खींच कर के प्रणाम, स्पर्श छुअन से छुए तार, धीरे बोला राजन पर मैं तो कलावंत हूं नहीं, शिष्य साधक हूं। जीवन के अनकहे सत्य का साक्षी वज्र कीर्ति, प्राचीन किरीटी तरु अभिमंत्रित वीणा, ध्यान मात्र इनका तो गदगद विह्वल कर देने वाला है। चुप हो गया प्रियंवद, चुप हो गया प्रियंवद, सभा भी मौन हो उठ रही। वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया, वाद्य उठा, साधक ने गोद रख लिया, धीरे धीरे झुक उस पर तारों पर मस्तक टेक दिया। सभा चकित थी, अरे प्रियंवद क्या सोता है? केश कंबली अथवा होकर पराभूत झुक गया वाद्य पर। वीणा सचमुच क्या असाध्य, वीणा सचमुच क्या है असाध्य। पर उस स्पंदित सन्नाटे में मीण प्रियंवद साध रहा था वीणा नहीं, स्वयं अपने को शोध रहा था। सघन निविड़ में वह अपने को सौंप रहा था। उसी किरीट तरु को कौन प्रियंवद है कि दंभ कर, कौन प्रियंवद है कि दंभ कर इस अभिमंत्रित कारुवाद्य के सम्मुख आवे। कौन बजावे यह वीणा जो स्वयं एक जीवन भर की साधना रही। भूल गया था केश कंबली राजसभा को, कंबल पर अभिमंत्रित एक अकेलेपन में डूब गया था जिसमें साक्षी के आगे था जीवित वही किरीट तरु जिसकी जड़ वासुकी के फण पर थी आधारित, जिसके कंधों पर बादल सोते थे और कान में जिसके हिमगिरी कहते थे अपने रहस्य। संबोधित कर उस तरु को करता था, संबोधित कर उस तरु को करता था नीरव एकालाप प्रियमदव, नीरव एकालाप प्रियंवद। ओ विशाल तरु, शत सहस्त्र पल्लवन पतझरों ने जिसका नित रूप संवारा, कितनी बरसातों कितने खद्योतों ने आरती उतारी। दिन भौरे कर गए गुंजरित, रातों में झिल्ली ने अनथक मंगल गान सुनाए। सांझ सवेरे अनगिन अनचिन्हे खगकुल की मोद भरी कीड़ा काकली डाली डाली कपा गई। ओ पूरे झारखंड के अग्रज, तात सखा गुरु आश्रय त्राता महच्छाय। ओ व्याकुल मुखरित वन ध्वनियों के वृंदगान के मूर्त रूप, मैं तुझे सुनूं देखूं ध्यानूं, मैं तुझे सुनूं देखूं ध्याऊं। अनिमेष स्तब्ध संयत संयुत निर्वाक, कहाँ साहस पाऊं छू सकूं तुझे। तेरी काया को छेद बांध कर रची गई वीणा को किस स्पर्धा से हाथ करें आघात। छीनने को तारों से एक चोट में वह संचित संगीत जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रच गए। एक चोट में सब संचित संगीत जिसे रचने में स्वयं न जाने कितनों के स्पंदित प्राण रच गए। नहीं नहीं, वीणा यह मेरी गोद रखी है रहे, किंतु मैं ही तो तेरी गोदी बैठा मोद भरा बालक हूं। ओ तरुतात संभाल मुझे, ओ तरुतात संभाल मुझे। मेरी हक किलक, मेरी हर किलक पुलक में डूब जाए, मैं सुनूं गुनूं विस्मय से भर आंकूं। तेरे अनुभव का एक एक अंतः स्वर, तेरे दोलन की लोरी पर झूमूं मैं तन्मय गातू
गा तू, तेरी लय पर मेरी सांसें भरे पूरे रीते विश्रांति पायम। गा तू यह वीणा रखी है तेरा अंग अपंग, किंतु अंगी तू अशत आत्म भरित रसविद तू गा मेरे अंधियारे अंतस में आलोक जगा। स्मृति का श्रुति का तू गा। हाँ मुझे स्मरण है बदली कौंध पत्तियों पर वर्षा बूंदों की पटपट घनी रात में मौहे का चुपचाप टपकना, चौके खग शाबक की चूक शिलाओं को दुलराते वन झरने के द्रुत लहरीले जल का कल निनाद, कुहरे में झनकर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप। द्रुत लहरीले जल की कल निनाद, कुहरे में छनकर आती पर्वती गांव के उत्सव ढोलक की थाप। गरेड़िए की अनमनी बांसुरी, कठ फोड़े को का ठेका, फल सुंघनी की आतुर फुरकन, ओस बुंद की ढरकन, इतनी कोमल तरल की झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। इतनी कोमल तरल कि झरते झरते मानो हर सिंगार का फूल बन गई। भरे शरद के तल लहरियों की सरसर ध्वनि, कूंजों का केंकार, कांद लंबी टिटिभ की, पंख युक्त सायक सी हंस बलाक। चीड़ बनों में गंध अंध उन्मद पतंग की, जहां तहां टकराहट जल प्रपात का प्लुत एक स्वर, झिल्ली दादुर कोकिल चातक की झंकार पुकारों की यति में संस्कृति की साय। हाँ मुझे स्मरण है दूर पहाड़ों से काले मेघों की बाढ़, हाथियों का मानो चिघाड़ रहा हो यूथ, घर घराहट चढ़ती बैया की, रेतीले कगार का गिरना छप छड़ाप, झंझा की फुफकार तप्त पेड़ों का अररा कर टूट कर गिरना, ओले की कर्री चपत, जमे पाले से तनी कटारी सी सूखी घासों की टूटन, ऐठी मिट्टी का स्निग्ध घाम में धीरे धीरे रिसना, हिम तुषार के फाहे धरती के घावों को सहलाते चुपचाप, हिम तुषार के फाहे धरती के पात्रों घावों को सहलाते चुपचाप। घाटियों में भरती गिरती चट्टानों की गूंज, कांपती मंद्र गूंज अनुगूंज सांस खोई सी धीरे धीरे नीचे। मुझे स्मरण है हरी तलहटी में छोटे पेड़ों की ओट ताल पर बंधे समय वन पशुओं की नाना विध आतुर तृप्त पुकारें, गर्जन गुग्गुर चीख भूख हुक्का चिचियाहट, कमल कुमुद पत्रों पर चोर पैर द्रुत धावित, जल पंछी की चाप थाप दादुर की चकित छलांगों की, पंथी के घोड़े की टाप अधीर अचंचल धीर घाप भैंसों के भारी खुर की। मुझे स्मरण है उझक्षितिज से किरण भोर की पहली, जब तकती है ओस बुंद को उस क्षण की सहसा चौंकी सी सिहरन, और दोपहरी में जब घास फूल अनदेखे खिल जाते हैं, मौमाखियों असंख्य झूमती करती हैं गुंजार, उस लंबे बिल में क्षण का तंद्रालस
ठहराओ और सांझ को जब तारों की तरल कंपकपी स्पर्शहीन झरती हैं, मानो नभ में तरल नयन ठिठकी, निसंख्य सवत्सा युवती माताओं के आशीर्वाद, निसंख्य सवत्सा युवती माताओं के आशीर्वाद, उस संधि निमिष की पुलकन लियमान मुझे स्मरण है और चित्र प्रत्येक स्तब्ध विजड़ित करता है मुझको। सुनता हूं मैं पर हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुझसे सोख वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूं। हर स्वर कंपन लेता है मुझको, मुझसे शोक वायु सा नाद भरा मैं उड़ जाता हूं। मुझे स्मरण है पर मुझको मैं भूल गया हूं, सुनता हूं मैं पर मैं मुझसे परे शब्द में लिए अमान, पर मैं मुझसे परे शब्द में लियमान, मैं नहीं कहीं नहीं। ओरे तरु ओ वन ओ स्वर संभार, नादमय संस्कृति ओ रस प्लावन मुझे क्षमा कर, ओ प्लावन मुझे क्षमा कर। भूल अकिंचनता को मेरी, मुझे ओट दे ढकले छाले, ओ शरण्य मेरे गूंगेपन को तेरे सोए स्वर सागर का ज्वार डुबा ले। आ मुझे भुला, तू उतर बीन के तारों में, अपने से गा, अपने को गा, अपने खग कुल को मुखरित कर, अपनी छाया में पले मृगों को, चौकड़ियों को ताल बांध, अपनी छाया तप दृष्टि तपन पल्लव कुसुमन की लय पर, अपने जीवन संचय को कर छंद युक्त, अपनी प्रज्ञा को वाणी दे, तू गा, तू सन्निधि पा, तू खो, तू आ, तू हो, तू गा। राजा जागे, समाधिस्थ संगीतकार का हाथ उठा था, कांपी थी उंगलियां, अलस अंगड़ाई लेकर मानो जाग उठी थी वीणा, किलक उठे थे स्वर शिशु, नीरव पद रखता जालिक मायावी, सधे करों से धीरे डाल रहा था जाल हेम तारों का, सधे करों से धीरे डाल रहा था जाल हेम तारों का। सहसा वीणा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघलती ज्वाला सी झलक गई। सहसा वीणा झंझना उठी, संगीतकार की आंखों में ठंडी पिघलती ज्वाला सी झलक गई। रोमांच एक बिजली सा सबके तन में दौड़ गया, अवतरित हुआ संगीत स्वयंभू जिसमें सोता है अखंड, ब्रह्मा का मौन अशेष प्रभा में डूब गए सब एक साथ, सब अलग अलग एकाकी पार तिरे। राजा ने अलग सुना, जय देवी यशः काय, वरमाला लिए गाती थी मंगल गीत, दुदुम्भी दूर कहीं बजती थी, राज मुकुट सहसा हल्का हो आया था, मानो हो फूल शिरीष का। ईर्ष्या महदाकांक्षा द्वेष चाटुता सभी पुराने लुंगड़े से झड़ गए, निखर आया था जीवन कांचन, धर्म भाव से जिसे निछावर वह कर देगा। रानी ने अलग सुना, छटती बदली में एक कौंध कह गई,
तुम्हारे ये मणि माणक कंठहार पट वस्त्र मेखला किंकणी सब अंधकार के कण है, ये आलोक एक है, आलोक एक है, प्यार अनन्य उसी की विद्युलता घेरती रहती है रसभार मेघ को, थिरक उसी की छाती पर उसमें छिपकर सो जाती है आश्वस्त सहज विश्वास भरी। रानी उस एक प्यार को साधेगी, रानी उस एक प्यार को साधेगी। सबने भी अलग अलग संगीत सुना इसको, वह कृपा वाक्य था प्रभुओं का, उसको आतंक मुक्ति का आश्वासन इसको, वह भरी तिजोरी में सोने की खनक उसे, बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुदबुद, बटुली में बहुत दिनों के बाद अन्न की सौंधी खुदबुद, किसी एक को नई वधू की सहमी सी पायल ध्वनि, किसी दूसरे को शिशु की किलकारी, एक किसी को जाल फंसी मछली की तड़पन, एक अपर को चहक मुक्त नभ में उड़ती चिड़िया की, एक तीसरे को मंडी की ठेलम ठेल ग्राहकों की आस्पर्धा भरी बोलियां, चौथे को मंदिर की ताल युक्त घंटा ध्वनि, और पांचवें को लोहे पर सधे हथौड़े की समचोटें, और छठे को लंगर पर कसमसा रही नौका पर लहरों की अविराम थपक, बटिया पर चमरौंधे की रूंधी चाप सातवें के लिए, और आठवें को कुलिया की कटी मेड़ से बहते जल को छुल इसे गरम नट्टिन की एड़ी के घुंघरू की, उसे युद्ध का ढोल, इसे सांझ गोधूली की लघु टुनटुन, उसे प्रलय का डमरू नाद, इसको जीवन की पहली अंगड़ाई, पर उसको महाजृंभ विकराल काल। सब डूबे तीरे छिपे जागे हो रहे वंशवद स्तब्ध, यत्ता सब की अलग अलग जागी, यत्ता सबकी अलग अलग जागी, संधित हुई पा गई विलग, वीणा फिर मूक हो गई, पीणा फिर मूक हो गई। साधु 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 राज सिंहासन से उतरे, राजा सिंहासन से उतरे, रानी ने अर्पित की सतलड़ी माल, जनता विह्वल कह उठी धन्य हे स्वरजित धन्य धन्य धन्य। संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रख ढक मानो, संगीतकार वीणा को धीरे से नीचे रख ढक मानो। गोदी में सोए शिशु को पालने डालकर मुग्धा मां हट जाए, दीठ से दुलराती उठ खड़ा हुआ, बढ़ते राजा का हाथ उठा करता आवर्जन बोला, श्रेय नहीं कुछ मेरा, मैं तो डूब गया था स्वयं शून्य में। वीणा के माध्यम से अपने को मैंने सब कुछ को सौंप दिया था। सुना आपने जो वह मेरा नहीं, सुना आपने जो वह मेरा नहीं, न वीणा का था, वह तो सब कुछ की तथता थी, वह तो सब कुछ की तथता थी। महाशून्य महाशून्य वह महामौन, अविभाज्य अनाप्त अद्रवित अप्रमेय, जो शब्दहीन सब में गाता है, जो शब्दहीन सब में गाता है। नमस्कार कर मुड़ा प्रियंवद केश कंबली, लेकर कंबल गेह गुफा को चला गया। उठ गई सभा, सब अपने अपने काम लगे, युग पलट गया। प्रिय पाठक यों मेरी वीणा भी मौन हुई, यों मेरी वीणा भी मौन हुई, यों मेरी वीणा भी मौन हुई। यह कविता आपको कैसी लगी? अच्छी लगी हो तो लाइक और सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। और मैं आपसे यह कह सकता हूँ कि आगे की और बहुत सी कविताएं हैं जो बहुत मशहूर भी हैं, बहुत अच्छी भी हैं, और मैं आपको सुनाने के लिए मैं सुनाऊंगा भी आपको ये कविताएं। तो तब तक के लिए मैं विदा चाहता हूँ। बहुत बहुत धन्यवाद।